एक छोटे से गांव में एक बुजुर्ग दंपति रहते थे। बहुत खुश, बहुत सादा जीवन। उनके पास एक छोटी सी चिड़िया भी थी जो हर सुबह उनके साथ गाना गाती थी। लेकिन एक दिन गांव में भयानक बाढ़ और पहाड़ से भारी मलबा आया। सारा गांव पानी में डूब गया और वो बूढ़ा बूढ़ी भी फंस गए। चारों तरफ अंधेरा था, रास्ता कोई नहीं दिख रहा था। तभी उनकी प्यारी चिड़िया ऊपर से उड़कर आई और रास्ता दिखाती हुई बाहर ले गई। बूढ़ा बूढ़ी तो बच गए, पर वो चिड़िया, उसका कोई हाल नहीं और किसी ने उसे धन्यवाद भी नहीं कहा। अगर तुम्हें भी लगती नेकी हमेशा याद रखनी चाहिए तो उस चिड़िया के लिए लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करो।